फ्रेंड, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है, एलडीसी के कुछ पैटर्न के बारे में बात करने वाले हैं, सीजीएल के टाइपिंग टेस्ट के बारे में बात करने वाले हैं। अगर मेरिट नहीं बनेगा, अगर आप ये गलती कर देंगे टाइपिंग में जाकर के, बहुत लोगों का कंफ्यूजन या मिथ या भ्रम रहता है कि हम मेंस देने के बाद टाइपिंग यूं निकालेंगे यूं, बट चला ऐसा होता नहीं है। माय डियर फ्रेंड्स, आपको शुरुआत से टाइपिंग की प्रॉपर स्ट्रेटजी बनानी होगी। मैं आज आपके लिए टाइपिंग कैसे करें ये लाया हूं टॉपिक। पहले आप मेरे बारे में जान लीजिए, फिर आप मेरी बात को समझिएगा। पिछले 4 सालों से हम कंप्यूटर के टीचर हैं और कंप्यूटर पढ़ाते हैं। तीसरे यानी पढ़ाने शुरू करने की 1 साल बाद मेरी ज्वाइनिंग हुई थी एनएसएस। आप गूगल पे जाओ, सर्च करो एनएसएस क्या है, मैं अपना आईडी सब भेज दूंगा आपको। वहां पर मैं एज अ क्लर्क सेलेक्ट हुआ था। मैंने उसको रिजाइन मारा और आपके बीच में आ गया। उसमें मेरा कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट और उसके अंदर में सब कुछ हुआ था हमारा, और मैं छोड़ के आपके सामने बैठा हूँ। और मैं पिछले 3-4 सालों से ट्रेनिंग देता हूँ लड़कों को कि टाइपिंग कैसे मारे। मेरे सैकड़ों बच्चे हैं जो मेरे यूट्यूब पर कम से कम 350 वीडियो है, आप जाके वहां देख सकते हो। सैकड़ों बच्चे हमसे पढ़ के केवीएस में गए, बेल्ट्रॉन में मैंने सैकड़ों को पढ़ाया, रिजल्ट नहीं आया अभी तक। मेरे चैनल्स पे रिव्यू बहुत सारे पड़े हुए हैं, आप जाके देख लीजिए कि मैं अलग अलग कीबोर्ड्स की रिव्यू कैसे लेता हूं। और फाइनली आपके टॉपिक पे आते हैं। आज एसएससी की चर्चा करने वाले हैं माय डियर फ्रेंड्स। तो बगैर समय को गवाए हुए सीधे स्क्रीन के ऊपर में आते और वहां बात करते हैं कि एसएससी का क्या पैटर्न है और कैसा चल रहा है अभी, और इसके लिए क्या किया जा सकता है। आइए स्क्रीन के ऊपर। तो टाइपिंग और कट ऑफ की बात करेंगे, चेंज क्या क्या पैटर्न हुआ है संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, और आप हमसे जुड़ करके अपने टाइपिंग को कैसे बूस्ट कर सकते हैं, कैसे हमसे ट्रेनिंग लेकर के आप अपने एग्जाम्स को क्रैक कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, इसकी भी चर्चा हम लोग इसी बैच में करने वाले। वो हमारा होता है संकल्प बैच, जिसमें सुपर सिलेक्टेड बैचे होते हैं। और मैं आज कुछ टिप्स कुछ ट्रिक्स आपके लिए लेके आया हूं, जैसे कि टाइपिंग मारते समय पेशेंस कैसे रखा जाए, हाथ की पोजीशन कैसे रखा जाए, पैराग्राफ पे फोकस कैसे करें, और कौन सा सॉफ्टवेयर पे प्रॉपर प्रैक्टिस करें। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट कि कीबोर्ड कौन सी होनी चाहिए हमारी। आपका इस 5 में से कोई एक भी सवाल है, बने रहिए हमारे साथ। पहला बारी आता है पेशेंस की। मैं अगर बात करूंगा पेशेंस, बच्चे की एक मिथ, एक उनमें भ्रम रहता है कि पहले प्री देते हैं, फिर मेंस दे देते हैं, और उसके बाद टाइपिंग तो यूं निकालेंगे यूं। और बाबू इसमें टाइपिंग में लोग चूक जाते हैं। हमारे पास सैकड़ों एग्जाम्पल हैं, एक आज नहीं, सैकड़ों एग्जाम्पल हैं जिसका रिजल्ट भी हो गया, और रिजल्ट होने के बाद 1 महीना बचा हुआ है, अब आया एग्जाम कि सर मेरा टाइपिंग बढ़ा दीजिए। उसमें हम क्या कर सकते हैं माय डियर फ्रेंड्स? अगर आपके पास ये वीडियो पहुंच गया है तो आप समझिए कि लकी हैं, और आप भगवान आपसे कनेक्ट होकर के और आपको मेरे थ्रू पहुंचाना चाहते हैं। आपके अंदर में एक कला है जिसमें आप जो टाइपिंग मारते हैं, दूसरी कला हमारे पास है जो आपके लक्ष्य तक पहुंचाने में सहायता करता है। माय डियर फ्रेंड्स, पेशेंस, धीरज रखना होगा टाइपिंग मारते समय। उतावले वाले बेचैन मैन वाले लोग से टाइपिंग नहीं होता। जैसे कुछ लोग वीडियो देखते हैं और मोटिवेट होकर के और मारना जाएंगे और 10 दिन 1 महीना मारेंगे और छोड़ देंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपका स्पीड 30 वर्ड पर मिनट हो जाए, क्योंकि एलडीसी में 30 वर्ड मांगता है, आप जानते हैं, तो अगर आप 30 वर्ड पर मिनट चाहते हैं कि आपका स्पीड हो जाए तो 30 में गुना करिए 5 से, और आपका हो गया 150, यानी दैट मीन्स आपको 150 घंटा टाइपिंग मारना होगा। हेलो माय डियर फ्रेंड्स, 150 घंटा। अगर एक दिन में आप 1 घंटा मारते हैं तो 30 दिन में 30 घंटा, और 3 महीना में मात्र 90 घंटा मार पाएंगे यदि आप लगातार टाइपिंग मारते हैं। तो पर्व त्योहार छुट्टी आया तो इसमें और गैप, इसीलिए राय दिया जाता है कि एक दिन में कम से कम 2 घंटा टाइपिंग मारिए। 60 घंटे का होगा, 3 महीना में 180 घंटा होगा। पर्व त्योहार छठ दीपावली सब कुछ आ जाएगा माय डियर फ्रेंड्स, फिर भी आपका 150 घंटा हो जाएगा और आपका स्पीड आ जाएगा। लेकिन हाँ, अगर आपने एक दिन में 2 घंटा मारा तो लगातार मारिए। ये नहीं कि आज 5 घंटा मारे और कल 2 घंटा मारे, ऐसा नहीं। कल 1 घंटा मारे या कल घूमने चले गए तो मारा ही नहीं। पूरे 24 घंटा के अंदर आपको 2 घंटा प्रतिदिन टाइपिंग मारना जरूरी है। अगर आप 8 दिन भी टाइपिंग मारना छोड़ देंगे ना, आप आ जाएंगे सीधे, आपका डिक्रीज हो जाता है,
5 वर्ड पर मिनट, 6 वर्ड पर मिनट डिक्रीजिंग पॉइंट होता है। अगर टाइपिंग से 1 कदम दूर जाते हैं तो टाइपिंग कहता है कि हम आपसे 5 कदम दूर जाएंगे। हेलो, तो माय डियर, टाइपिंग इज अ वेरी इंपॉर्टेंट, और आप इसको रेगुलर रूटीन में शामिल करो, उठने बैठने खाते पीते समय। मैं दूसरी बात करता हूं, हैंड पोजीशन, समय आपका बचाते हुए। हैंड पोजीशन बहुत लोगों का गलती रहता है। यकीन मानिए, मैंने पिछले 4 सालों में जो अनुभव लाया हूं आपको देने जा रहा हूं। इन 4 सालों में हैंड पोजीशन मैंने सैकड़ों का सुधारा है, और आज भी मिस्टेक्स लोग करते हैं। हाथ को रखने का तरीका अगर आपका गलत है, आप स्पीड कभी नहीं बढ़ा पाएंगे। अगर आप घर पे मारते हैं तो और अच्छी बात है कि आप घर पे मारते हैं। किसी ट्विटर के पास जा रहे हैं तो उससे ज्यादा बेहतर अच्छा है, क्योंकि आपकी कमियों को वो दिखेगा ट्विटर। आप अपनी कमियों को खुद से नहीं देख सकते, आईना खुद को नहीं देख सकता, चला चेहरा आप अपना खुद में खुद को नहीं देख सकते हो, दूसरों की सहायता लेनी पड़ती है किसी अदर ऑब्जेक्ट की, नेचर के अनुसार। तो किसी ट्विटर के पास जरूर जाइए, खुद से मत करिए टाइपिंग। नहीं हो ऐसे कुछ बच्चे हैं जिसका बैक स्पेस गलत मार रहा है, 3 महीने से मार रहा है। चला, नया घर बनाना आसान है, लेकिन एक बार जिस घर का नींव खराब हो गया, बिगड़ गया, उस घर को तोड़ के बनाना और ज्यादा मुश्किल होता है। हेलो, इंपॉर्टेंट है, आप इसको जो है अगर सही से नहीं कर पा रहे हो तो किसी ट्विटर के पास जाओ, हैंड की पोजीशन सुधारिए। आपके हैंड में डेविएशंस नहीं होने चाहिए, आपके नेचुरल पोजीशन आपके हैंड का होना चाहिए। बहुत लोग क्या करते हैं कि इसमें सटा लेते हैं, क्योंकि थकान लगती है उनको टाइपिंग मारने से, तो थकान लगती है तो रेस्ट कराते हैं हाथ को। हेलो चला, ये ब्लंडर है, ये मिस्टेक नहीं है, ब्लंडर होता है ये, जिसको बड़ी मिस्टेक कहा जाता है। एक्चुअली में ये भी पोजीशन सही नहीं है, बट यहां पर टच अगर ना हो, अगर टच ना हो तो ये मेरा पोजीशन बहुत अच्छा है, बट मैंने उसको अगले पिक्चर में लेके आया है, बट स्टिल आप पहले पोजीशन रखना सीखो। अच्छा, कुछ गर्ल्स हैं, मैं अपनी भारत की जितने भी बहनें ये वीडियो देख रही हैं, बाबू एग्जाम के पहले ना नाखून काट लो। आती हैं बच्चियां, सर विवाह है, बर्थडे है, सेलिब्रेशन है, यहाँ जाना है वहां जाना है, 4 दिन छोड़ दीजिए, 5 दिन छोड़ दीजिए, बाबू नाखून काटो, एकदम नाखून शून्य, 0 होना चाहिए आपका, तब जाके आप 90 डिग्री पर। लड़कों में ये कमी नहीं दिखा जाता है, लड़कों में खाली ई रहता है, कोनों में ई बढ़ा के रखता है, पता नहीं कौन सी काम आता है ये नाखून, इसको भी 0 करना होगा माय डियर, पूरा शून्य, नाखून 0 होना चाहिए। पोजीशन आपका कुछ इस प्रकार होना चाहिए, आप प्रैक्टिस मारते हो आराम, शरीर को तकलीफ दो, आराम नहीं। तब कुछ लोग ज्यादा मोटिवेट होकर पूरा कपार पर उठा लगा रहे, नहीं चला, नहीं, इतना भी मोटिवेट नहीं होना था कि पूरा एकदम इतना ही ऊपर उठा लिया, एकदम छत से टाइपिंग मार रहे हैं। बाबू छत से भी टाइपिंग नहीं मारना है और सटाना भी नहीं, दिस इज द मीडिएबल पोजीशन। हेलो, ये जो एरिया है ना, पता नहीं आपको दिख रहा है कि नहीं, ये एल्बो, इसको केहुनी, जिसको केहुनी कहते हैं, ये हमारा 90 डिग्री पर रोटेट होना चाहिए, 90, कुछ इस प्रकार। और माय डियर, जब आप 90 पर करोगे तो कुछ इस प्रकार से, दिस इज द परफेक्ट पोजीशन फॉर टाइपिंग। आप आना मेरे ऑफलाइन सेंटर्स में, मैं आपको दिखा दूंगा। तो हमारी ये परफेक्ट पोजीशन में टाइपिंग हमें मारनी है, ना ज्यादा मोटिवेट होके, ना छत से टाइपिंग मारना है और ना जमीन से टाइपिंग मारना है, एक मीडिएबल वैल्यू होना चाहिए। इसके बाद फोकस ऑन पैराग्राफ, ये बहुत बड़ा समस्या है, बहुत बड़ा, सब कुछ सुधर जाता है। बच्चे क्या करते हैं, आप मेरी पोजीशन को नोट करिएगा, वो इसे कीबोर्ड पर देखेगा, फिर स्क्रीन पर देखेगा, फिर कीबोर्ड देखेगा, स्क्रीन पर देखेगा, कीबोर्ड स्क्रीन चक्कर में टाइपिंग बेचारे का चल जाता है गोल। पैराग्राफ इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टू इंक्रीज द स्पीड, और यदि आप स्पीड बढ़ाना चाहते हो तो माय डियर एक बात समझ लो, पैराग्राफ के बगैर आप स्पीड नहीं बढ़ा पाओगे। कैसे मारे सर पैराग्राफ, क्या सही तरीका है? एक बच्चा आया, उसका कीबोर्ड जाम था, अरे सुन के हंसोगे आप, सरसों तेल लगा लिया कीबोर्ड के अंदर, सरसों तेल लगा टाइपिंग मार रहा है कि स्पीड बढ़ेगा। अरे नहीं रे, सरसों तेल लगाने से कीबोर्ड नहीं पड़ता है। आइए दिखाते हैं आपको कैसे सही तरीका क्या है। आपको पता है एसएससी एक ऐसी एग्जाम है जो वर्ड हाईलाइट नहीं देता है, वर्ड हाईलाइट नहीं देता है, स्क्रॉल नहीं देता है, खुद से स्क्रॉल करना पड़ेगा। स्क्रॉल और वर्ड हाईलाइट इज द मोस्ट चैलेंजिंग इन द टाइपिंग फॉर द एसएससी माय डियर फ्रेंड्स। बहुतों का सपना चूर चूर हो गया सिर्फ और सिर्फ लाइनिंग और वर्ड मिस हो जाने की वजह से।
अच्छे अच्छे धुरंधर टाइपिस्ट जो ऑफलाइन में गर्दा उड़ा देते थे एकदम, बट एग्जाम में गए और छोटी छोटी मिस्टेक्स जो उनसे अनजाने में हो गई और सब कुछ नष्ट कर दिया। जब आपको वर्ड हाईलाइट नहीं देता है तो आपको पैराग्राफ पर पूरा फोकस करना सीखना होगा। बेल्ट्रॉन का अभी अभी टाइपिंग गुजरा है, बहुत भीड़ होता था मेरे यहाँ बेल्ट्रॉन में सुबह से लेकर शाम तक, और इससे टफ है एसएससी में, आपको लाइव कैमरा कह रहा हूं, बेल्ट्रॉन से टफ है एसएससी का एग्जाम निकाल। क्यों? वर्ड हाईलाइट नहीं है, बैक स्पेस लिमिटेड है, स्क्रॉल नहीं है, तो माय डियर टफ तो होगा, तो तपस्या हमें ज्यादा करना होगा। मैं इसके लिए क्या करूंगा बताता हूं। सबसे पहले आपको इस तरह से अपने आप को ट्रेन करना है, खुद को ऐसा ट्रेनिंग देना है कि आपको कभी भी इस पैनल पर देखने का जरूरत ही ना पड़े। भले ही वो बैक स्पेस दिया हुआ है, बट माय डियर किसी अच्छे टाइपिस्ट का यही राय है, बहुत धुरंधर टाइपिस्ट मारने यही राय है कि आपको इस पर फोकस नहीं करना है। मेरी खुद की राय यही है, आपको फोकस सिर्फ और सिर्फ माय डियर फ्रेंड्स ओनली वन इसका इस्तेमाल करना है, ओनली वन इसका। एक बार चलाकर शुरू कर दिया तो अब तभी रुकेंगे जब आखिरी पैराग्राफ का लाइन होगा, और स्क्रॉल करते समय एकदम अपनी नजर को चील की निगाह की तरह टिकाए रखेंगे वहां जो आखिरी पैराग्राफ का आखिरी वर्ड जिसको हमने टाइप करके छोड़ा हुआ है। नहीं तो बाबू खोज लेना तो आसान ही है, बट आपको विद इन टाइपिंग भी खत्म करना होता है विद इन द टाइम। ये सारा प्रैक्टिस में ऑफलाइन में, और हमारे ऐप के ऊपर में एक स्पेशल बैच आ रहा है इसी चीज की ट्रेनिंग देने के लिए, जो पटना के बाहर हैं, जो पूरे भारत में अलग अलग जगह पे अलग अलग शहर में रह रहे हैं। आप हमारे ऐप से हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, और चैनल तो है ही आपके लिए। इसके बाद सॉफ्टवेयर कौन सा उपयोग करें, और मेरा आखिरी टॉपिक होगा कीबोर्ड कौन सा उपयोग करें। माय डियर जितने भी लोग घर से टाइपिंग मार रहे हैं, आप टाइपिंग मास्टर का उपयोग नहीं करेंगे। मैं जानता हूं कि बहुत फेमस सॉफ्टवेयर है, बहुत लोग यूज करते हैं, बहुत लोग, मैं भी पहले राय देता था कि आप इसको उपयोग करें, बट अब नहीं माय डियर फ्रेंड्स, अब नहीं, इसको छोड़ दीजिए, आप इसको भूल जाइए, ये कंप्लीट खत्म करिए। एसएससी के लिए अब ये एलिजिबल उतना अच्छा जैसे आपको अगर दिल्ली जाना है तो आप एसी से जा सकते हैं, स्लीपर से जा सकते हैं, और जनरल से भी जा सकते हैं, यस और नो, बट एसी वाले का सुविधा आप समझ रहे हैं कि कितना अच्छा होगा, और जनरल वाले का सुविधा क्या है। और ये जनरल है हमारा टाइपिंग मास्टर, और सोनी है हमारा एसी वाला सुविधा। तो आप कहेंगे सर आप हमें कंफर्टेबल जोन में डाल रहे हैं क्या, तो नहीं चला, ये कंफर्ट जोन नहीं है, ये मैक्सिमम अपॉर्चुनिटी है अटेम्प्ट टू एग्जाम। आप इसमें टेस्ट मार सकते हो, एग्जैक्ट वही टेस्ट जो एग्जाम में पूछा जाता है। इसमें 300 अप्रोक्स चैप्टर्स हैं, उसको आप टिक आउट कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो। कौन सा आपके एग्जाम के लिए बढ़िया होगा, तो 58 मेरा एक ऐसा पैराग्राफ चैप्टर है जिसको आप कम से कम नहीं तो 25-30 बार मारो यार। हर प्रकार की मैटर इसमें दिया हुआ है। 58 में ऑफलाइन वाले बच्चे को मरवाता हूं, 58 पैराग्राफ इंप्रूव किया है मैंने, बहुतों का स्पीड इंप्रूव किया है। और यहां पर आओ, सोनी इज द बेस्ट फॉर द एसएससी, एंड ऑल्सो अभी हमने बहुत प्रैक्टिस करा है बेल्ट्रॉन का, इस पे मजा आ गया करके। अच्छा कीबोर्ड कौन सा रखें, हमने अभी ना कम से कम 25 गो सेंटर का रिव्यू लिया है, 25 सेंटर जो टीसीएस का था, एकदम सुई की नोक बराबर भी शक होना चला। तो अभी रुको, वीडियो को अभी पॉज करो, जाओ चैनल के ऊपर में और सबका रिव्यू चेक कर लो, फिर आना इस वीडियो पे लौट। मैंने 20-25 सेंटर का रिव्यू लिया है, उन सारे में कीबोर्ड कॉमन देखा गया है कि लॉगिटेक का है। मैं मुजफ्फरपुर गया था, पटना के लगभग सेंटर्स में गया था, सबका जो था वो लॉगिटेक था। तो घर में आप जब भी उपयोग करें तो लॉगिटेक ही करें, क्योंकि टीसीएस ज्यादातर, ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही देता है, ज्यादातर, मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ और सिर्फ यही मिलेगा, ज्यादातर कीबोर्ड, मेरी शब्दों का ध्यान से सुनिएगा कि क्या मतलब हो रहा है। और ये कीबोर्ड है जो 200-250 में मिल जाता है, आराम से 200-250 में मिल जाता है, और ये आपको 500 से 600 के बीच में मिलता है। चला, अभी एग्जाम अगर क्रैक करना है बाबू तो पैसा मत देखना, नहीं तो फिर
ले लेना 250 अगर आप पैसा बहुत ज्यादा देखते हो तो। बट याद रखना बैक स्पेस बड़ा होना चाहिए। अगर आपको यही कीबोर्ड नॉर्मल लेना है तो अगर पैसा का बहुत प्रॉब्लम है तो आप ये लीजिएगा, बट बैक स्पेस बड़ा ही होना चाहिए क्योंकि लॉगिटेक में बड़ा ही होता है। और आप ये हर कीबोर्ड पर प्रैक्टिस भले करेंगे बट आप प्रीफर 2 कीबोर्ड को करेंगे, एक करेंगे प्रोडॉट और लॉगिटेक। ये 2 कीबोर्ड को प्रीफर करना है आपको। और अब मेरे यहाँ क्या सुविधाएं हैं आप वो भी जाते जाते ये भी सुन लो। हम कैसे बच्चों को टारगेट करते हैं, अपने कैसे लेते हैं। तो हम सबसे पहले करते हैं कि किसी का भी रैंडम एडमिशन लिया जाता है मेरे यहाँ। रैंडम एडमिशन लेने के बाद हम आपकी शुरुआत करेंगे प्रिपरेशन, और इस प्रिपरेशन में आपकी टेस्ट ली जाएगी कि आप क्या है, आपका हैंड पोजीशन क्या है, आपकी टेस्टिंग कैसे चल रही है, आप पैराग्राफ पर कैसे फोकस कर रहे हो। मैं खुद रहूंगा आपके साथ, आप टेंशन नहीं लीजिए। आप पैराग्राफ पर कैसे चल रहे हैं, कहां पर फोकस आपका जा रहा है और क्या क्या आप में कमियां हैं। सुधारने के बाद जब आप 30 वर्ड पर मिनट अचीव कर लेते हैं, जब आपका 30 वर्ड पर मिनट स्पीड आ जाता है, फिर आप इस बैच से आप निकल जाते हैं, आप चल जाते हैं संकल्प बैच के अंदर में। यू आर एलिजिबल फॉर सुपर सेलेक्टेड बैच माय डियर फ्रेंड्स। उस बैच में 10 यानी कि 1 घंटे का अगर आपका टाइपिंग होता है तो मैं उसमें 1 घंटा 61 मिनट हो सकता है लेकिन 59 मिनट नहीं, टोटल 1 घंटा आपके बीच वहां बैठ के अवेलेबल रहता हूं और आपको देखते रहता हूं कि आप कर क्या रहे हो, आपके अंदर में क्या कमियां हैं, कैसे सुधारे, कैसे रिजल्ट दें आपका, कैसे स्क्रॉल सुधारें, कैसे बिना हाईलाइट के आपकी स्पीड को इंप्रूव करें, कैसे बैक स्पेस के बगैर आप ज्यादा से ज्यादा स्टॉक मार सकते हैं, कैसे बड़ी बड़ी स्टॉक को भी आप छोटे छोटे चीजों में आराम से डील कर सकते हो। ये हमारा काम होता है माय डियर फ्रेंड्स। मैं आपको ये ट्रेनिंग दूंगा। ये इसके अंदर में सुपर सेलेक्टेड बैच में आने के बाद किसी भी तरह से कुछ भी करके आप बस खाली इस बैच में अगर चूज हो जाते हैं तो रिजल्ट कंफर्म। मैं लिख के दे सकता हूं आपको ना, स्टाम्प ऐसे मार के मोहर वोहर मार के दे सकते हैं कि अगर आप इस बैच में आ जाते हैं तो रिजल्ट कंफर्म चिल्ला रिजल्ट में लिख के दे सकता हूं, क्योंकि उसमें नॉर्मल बच्चे आते ही नहीं है। उसमें वही लोग आते हैं जो ऑलरेडी सेलेक्ट किया हुआ है, इसमें फिल्टर किया जाता है और तब आते हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा और हमसे जुड़िए या किसी और से जुड़िए, जिधर आपकी आत्मसंतोष मिलती है उससे जुड़ के टाइपिंग टेस्ट लगाते रहिए, घर से करते रहिए। हम आपसे मिलते रहेंगे ऐसे ही वीडियोज के साथ। लव यू टू ऑल, धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।